जी, अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप खैरियत से हैं? आज हमें हमारे भाई ने कमेंट किया है कि आप हमें कहते हैं कि 2 सोलर पैनल पर एसी चलता है या 1 सोलर पैनल पर भी एसी चलता है, तो वो कैसे एसी चलता है इसकी तफ़सील हमें बताएँ। तो वो हम आज के व्लॉग में बताएँगे आपको। और एक फ़ेवर है जो आप हमारी कर सकते हैं, आप हमारे वीडियो तो देख रहे हैं लेकिन आप सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं चैनल को। जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और जो बेल आइकन है उसको भी प्रेस कीजिए ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंचे। हमारी जो इन्फॉर्मेशन होती है जो आपके लिए अच्छी साबित हो सकती है, वो उससे आप फ़ायदा उठाएं। अच्छा जी, हमारे व्लॉग का मकसद जो होता है वो आप लोगों को बेहतर पता होता है कि हमारा मकसद ये होता है कि जितनी आप लोगों को फैसिलिटीज़ मिले बिजली के बिल में, हमारा मकसद यही है कि वो आप तक पहुंचाएं। रात हमने पिछले व्लॉग में आपको बताया था कि आपने जो सीलिंग फ़ैन लगाना है वो जीएफसी का, हमारी मेरे हिसाब से मैं जो इस्तेमाल कर रहा हूँ ज़ाती तौर पे जीएफसी का एसी इन्वर्टर फ़ैन इस्तेमाल कर रहा हूँ, रिमोट कंट्रोल वाला, जो 30 वाट पे वर्क करता है। 30 वाट जो बिजली कंज्यूम करता है उससे बहुत कम बिजली का बिल आता है। अगर तो आपके पास बैटरी लगी हुई है, मेरे ख्याल में तो आपका कोई बिजली का बिल नहीं आएगा। आपकी बैटरी रात को उस पक्के को, मतलब आप ये समझिए आपके 2 बल्ब चल रहे हैं तो समझिए एक फैन चल रहा है, ये दोनों एक जितना बिजली इस्तेमाल करते हैं। तो आपने समझो कि 2 बल्ब ऑन किए हुए हैं। बल्ब तो वैसे भी हर घर में कम से कम 5-6 ज़रूर ऑन होते हैं, और 5-6 बल्ब का बिजली क्या बल्ब लेता है, हर बंदे को पता है। ये आजकल एलईडी लाइट है, ये इतनी वाट भी नहीं लेती है तकरीबन। इसकी जो महंगे वाट है, मेरे ख्याल में 25 वाट का जो बल्ब होता है वो बहुत लाइट देता है। तो आप लोग एक ये फैन लगा लें, इससे आपका बिजली का बिल कम हो जाएगा। और बिजली के बिलों का वैसे भी काफ़ी रौला पड़ा हुआ है, आपके सामने एहतजाज धरने जारी हैं इसी बिजली के बिलों के टैक्स की वजह से। और ये आप अगले अगस्त के बाद अफोर्ड नहीं कर सकेंगे बिजली, ये मैं आपको कह रहा हूँ। आप कभी हुकूमत की वेबसाइट पे जाके देखें, जो उन्होंने आईएमएफ के साथ मुआहदे किए हुए हैं, ये काफ़ी महंगी हो जाएगी बिजली, आपके बल्ब भी आप नहीं जला सकेंगे। तो इससे अच्छा ये है कि आप 2 सोलर पैनल खरीद के 15,000 रुपये का, आजकल सोलर पैनल खुदा के बंदे 30,000 रुपये का, आपका 50,000 रुपये का खर्चा आ जाएगा। मेरे ख्याल में 50 भी नहीं आएगा, 40 से 43,000 रुपये या 45,000 रुपये में आपका बेहतरीन सेटअप लग सकता है। आप 2 सोलर पैनल ले लें। आपके पास अगर डीसी इन्वर्टर एसी लगा हुआ है तो मसला भी नहीं है, आप दिन रात भी उसे चला सकते हैं। अगर आपके पास 2 मीटर लगे हुए हैं, आप उसका इको मोड लगा के L3 पे उसे छोड़ दें, ज़बरदस्त किस्म की आपको वो प्रोग्रेस देगा। और मेरा यकीन कीजिए, मैं आपको कह रहा हूँ कि 8 यूनिट से 7-8 यूनिट एसी के साथ आपका बिल आएगा। और अगर आपके पास यूपीएस लगा हुआ है तो वो और ज़बरदस्त है। अगर आप उस यूपीएस को चार्ज कर लेते हैं, आपके पास फर्ज करें ऑफ ग्रिड इन्वर्टर लगा हुआ है, तो आप उसकी बिजली यूपीएस को देकर यूपीएस के साथ आपने एसी को टच कर देना है, वो ज़बरदस्त किस्म का आपको प्रोग्रेस देगा। और एक बात आपने ज़हन में रखनी है, ऑफ ग्रिड इन्वर्टर अगर आपने लगाया हुआ है बैटरी के साथ, सॉरी, ऑफ ग्रिड इन्वर्टर आपने अगर अपने घर में टच किया हुआ है तो आपका यूपीएस भी लगा हुआ है, तो आपने एक काम करना है कि आपने एक सोलर पैनल का करंट डायरेक्ट बैटरी में लगा देना है, और जो आपका एसी है उसको, उसकी बिजली जो है ना आपने यूपीएस से देनी है। और यूपीएस के साथ मैंने आपको पहले भी बताया हुआ है कि एसी की डिवाइस मिलती है तकरीबन 6 से 7,000 रुपए की। जिस कंपनी का भी आपका एसी है, आप उसी कंपनी के किसी भी केयर सेंटर पे चले जाएं, उनसे आप कहेंगे, उनकी शॉप पे चले जाएं। फ़र्ज़ करें, मैं आपको एक मिसाल देता हूँ, आपका ग्री का एसी लगा हुआ है या हायर का एसी लगा हुआ है या आपका एलजी का एसी लगा हुआ है, आपने या इको स्टार का लगा हुआ है, आपने उनके पास जाना है और उनको कहना है कि इसकी यूपीएस वाली डिवाइस दे दें। वो आपको डिवाइस दे देंगे। आपने कारीगर को पकड़ के वो डिवाइस यूपीएस के साथ और एसी के, एक उसका फंक्शन करंट आ जाता है, एसी की मेन लाइन के साथ मेन तार आप उस डिवाइस में लगाएंगे और यूपीएस की भी उसको दे देंगे। वो आपका यूपीएस पे वर्क करता रहेगा।
आप ये अंदाज़ा कीजिए यूपीएस पे जब वो वार करेगा तो आपका एसी आराम से चलता रहेगा। और 2 सोलर पैनल, ये तो एक सोलर पैनल की मैं आप बात कर रहा हूँ, अगर आपके पास 2 है तो आपका जो एक सोलर पैनल वो आपकी लाइटें और मतलब कि बाकी घर के लिए पंखे फैन वगैरह, अगर तो ये आपके पास 30 वाट वाले फैन सीलिंग फैन लगे हुए हैं तो ये बहुत कम बिजली का बिल आपका आएगा। अगर आपको बात समझ में ना आ रही हो तो आप कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं। और आखिर में मैं फिर कहूँगा कि हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब कमेंट ज़रूर कीजिए। इंशाल्लाह हमारा चैनल ग्रो करेगा, आपको दुआएं करेंगे, इंशाल्लाह आपकी मेहरबानी होगी। हमारे व्यूअर्स तो आप लोग हैं और आप लोगों से रिक्वेस्ट है जल्दी से चैनल को लाइक सब्सक्राइब कर दीजिए। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।